ऐसे कार्टून जिनकी पीछे की असली आवाज सुनने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। नंबर 1 पे आता है डोरेमोन। गाइस, क्या आपको पता है डोरेमोन के पीछे किस इंसान का हाथ है? तो गाइस, डोरेमोन के पीछे है असली आवाज सोनल कौशल की। काश मैं तुम्हारी बाकी की जिंदगी में भी तुम्हारे साथ रह पाता। राजकुमारी वापस आएगी बाबा, और वो सब भी आजाद और होंगे। छोटे भीम, लिटिल सिंघम और पिकाचू जैसे कार्टून को भी आवाज दे चुकी है। नंबर 2 पे ओगी एंड द कॉकरोच। तो गाइस, पहले मुझे लगता था जो ओगी की आवाज है वो शाहरुख खान की है, जो जे की आवाज है वो सन्नी पाजी की है, और जो इस कॉकरोच की आवाज है वो अरशद वारसी देते हैं। लेकिन गाइस, ऐसा नहीं है। इस पूरे कार्टून कैरेक्टर को सिर्फ एक ही इंसान आवाज देता है, जिसका पूरा नाम है संजय गैनी। और गाइस, इस पूरे कार्टून में आपका फेवरेट कार्टून कौन सा है कमेंट में जरूर बताएं। गाइस, और भी ऐसी कमाल की वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।